હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ ચાર વિષય હિન્દીમાં બીજું ઇકાઈ બઢતે કદમ જેની સ્વઅધ્યયન પોથીનું સો ટકા ટાઈપિંગ સાથે આપણે સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરી બાજુમાં બે લેકનને પ્રેસ કરો જેથી તમને અવનવા વિડીયોની માહિતી નોટિફિકેશન મળી શકે વિડીયો લાઇક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો तो बढ़ते कदम प्रश्न एक हिंदी और गुजराती में भिन्न रूप से लिखे जाने वाले वर्ण लिखिए और निम्नलिखित वर्णों से बनने वाले दो दो शब्द लिखिए क्षय क्षत्रिय क्षमा ज्ञान शांत त्र त्रिशूल त्रिनेत्र श्र श्रम श्रेय यज्ञ रेडी प्रश्न त्र उदाहरण के अनुसार सोचकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए यह पतंग है वह पतंग है यह पुस्तक है वह पुस्तक है यह लड़का है वह लड़किया है यह घोड़ा है वह घोड़ा है प्रश्न त्रण ब पढ़िए और समझिए તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ચાર ના તમામ વિષયના વિડિયો વિડીયો લેકચર આવી સ્વ તો ક્યાંથી ભાઈ તો આપણી વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી ત્રણથી બાર ધોરણના તમામ વિષયના વિડીયો લેક્ચર સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપરો એકમ કસોટી સ્વ પોથી પ્રોજેક્ટ બુક તો ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને વેડ ડિજિટલ કોર્સમાં જુદા જુદા પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેડ પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી એકમ કસોટીના પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણ થી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ પસંદ કરી ગણિત ગુજરાતી અહીંયા આસપાસ ઇંગ્લિશ હિન્દી જોઈ શકશો प्रश्न तरण का उदाहरण के अनुसार रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए ये तितलियां हैं उनके पंख रंग हैं है यह अरविंद है इसके पास किताब है वह कौवा है उसका रंग काला है वे दो पेड़ है उन पर बगुले बैठे है ये बकरिया है उनके रंग सफेद ये फूल है इनके रंग इनके फूल रंग बेरंगी है कोष्टक में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए वह एक होनहार लड़का है क्या तुम मेरे लिए पानी लाएंगे हम रविवार को घूमने जाएंगे मैं कल बाजार जाऊंगा तुम क्या कर रहे कर रहे कर हो कर रहे हो एमारे। चलो प्रश्न पांच चित्र देखकर उत्तर लिखिए मित्रों आ बहुबधी परीक्षा बराबर चार पांच वाक्य पुछाई लड़की कहाँ खड़ी है गाय के आगे बंदर क्या कर रहे हैं बंदर उछल कूद कर रहे हैं चित्र में क्या नहीं है लड़का घर की छत किससे बनी है खपरे प्रश्नों के उत्तर लिखिए चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है चित्र में मोर गाय बंदर लड़की पेड़ बादल और घर दिखाई दे रहे हैं आकाश में बादल कब दिखाई देते हैं? आकाश में बादल वर्षा ऋतु में दिखाई देते हैं। मोर क्यों नाच रहे हैं? मोर आकाश में वर्षा ऋतु में दिखाई देते हैं वर्षा आने वाली है इसलिए मोर नाच रहे विद्यार्थी मित्रों जो तमने भी भूल देखा तो कमेंट कर जो वर्षा आने वाली है इसलिए मोर नाच रहे है पेड़ के ऊपर कितने बंदर है पेड़ के ऊपर दो बंदर है लड़की गाय के पास क्यों खड़ी है लड़की गाय के पास क्यों खड़ी होगी तो लड़की गाय के पास खड़ी है क्योंकि उसे गाय बहुत पसंद होगी त्यारत रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए वह लड़का है वह लड़की है वह घोड़ा है वह घोड़ी है वह यह विद्यार्थी है यह विद्यार्थिनी है यह मोर है यह मोरनी है त्यार पची प्रश्न आठ उदाहरण के अनुसार सोचकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए यह लड़का है ये लड़के है यह माला है ये माला ये है वह तितली है ये तितलियां है वे लड़की है ये लड़कियां है यह पुस्तक है ये पुस्तक है प्रश्न आठ ब दिए गए वाक्य का वचन परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए यह घोड़ा है यह घोड़े है वह तितली है वे तितलियां है यह हाथी ये हाथी है वह चूहा है तो वे चूहे है त्यारित्रो मित्रों खाली लखवानी थी मछलियां पानी के अंदर रहती है मोर घर ऊपर नाच रहा है मैं आपके लिए खिलौने लाऊंगी आपकी किताब मेज के नीचे है लड़की पेड़ के पास खड़ी है चलो एक वचन बहुवचन विषय जानकारी यह ये इस इन वह वे उस उन। તો આ રીતે સરસ મજાનું સોલ્યુશન અહીં પૂર્ણ થઈ ગયું છે તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો લાઇક કરો અને હા તમને કોઈ શબ્દમાં ભૂલ લાગે તો કમેન્ટ કરજો તેથી ભૂલ સુધારી શકે અને વિડીયો કેવો લાગ્યો તો પણ કમેન્ટ કરજો અને તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરશો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત